जिंदगी ने बहुत कुछ सिखाया है। अब किसी से ज़्यादा उम्मीद नहीं रखते। मुस्कुराना आदत बन गई है, वरना दर्द तो आज भी बेहिसाब है। अकेले चलना सीख लिया हमने, क्योंकि सहारा अक्सर बीच रास्ते छोड़ जाता है। हार कर भी हार नहीं मानी, बस अब खुद से लड़ना सीख गए हैं। वक्त ने चुप रहना सिखा दिया। अब हर दर्द शब्दों में नहीं निकलता। टूट कर भी खड़े हैं आज, क्योंकि गिरना आखिर मंजिल नहीं होती।